दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका जैक्सन रेडिगो चैनल में। दोस्तों मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए धन्यवाद, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों आज इस वीडियो में बताने वाला हूं डोर नॉइस, जो रैटल नॉइस होती है जब हम डोर ओपन करते हैं और क्लोज़ करते हैं तो उस टाइम पे यार नॉइस आती है, बहुत ही इरिटेटिंग नॉइस लगती है वो। तो उसको कैसे बंद करेंगे मैं वो दिखाने वाला हूँ। उसके लिए यार रस्टूफ वगैरह और बहुत सारी चीज़ें आती हैं, लोग रेकमेंड करते हैं कि इसको मार दो, आपकी गाड़ी कभी डोर में नॉइस नहीं आएगी, तो मैं वो दिखाता हूँ, ठीक है। और उस नॉइस को कैसे बंद करते हैं यार, डोर खुलते और बंद होते टाइम वो आवाज़ कैसे बंद होती है वो भी मैं दिखा देता हूँ। तो दोस्तों पहले मैं आवाज़ दिखा देता हूँ, आवाज़ कैसी है ये देखिए। डोर खोला, तो ये है दोस्तों आवाज़, ठीक है। ये चारों डोर्स में से ऐसी आ रही है इसकी गाड़ी में। तो अभी क्या करना है हमें दोस्तों, हमें इसको आवाज़ को बंद करना है। आप देखना किस तरीके से करता हूँ। पर लोग क्या करते हैं ना, बहुत सारे यूट्यूबर्स बताते हैं कि ऐसा एक लिक्विड आता है रस्ट बस्ट करके, जो टोटल बॉडी क्लीन कर देता है, उसी से ये सब ठीक हो जाएगा। बट यार ये कामयाब चीज़ नहीं है। ये क्या होगा, थोड़ी देर बाद सूख जाएगा, ये आवाज़ फिर से आने लगेगी। इसके लिए मैं आपको एक सटीक बहुत ही अच्छा जुगाड़ बताने वाला हूँ, उसको आप कर सकते हो। ज़्यादा महंगा नहीं है, गेयर ऑयल होता है वो, मैं अभी दिखा देता हूँ करते कैसे हैं उसको, ठीक है ना। हमारे पास तो पड़ा हुआ होता है गेयर ऑयल बहुत सारा, तो मैं निकाल के आपको दिखाता हूँ। अगर आपके पास ब्रश वगैरह हो तो और भी अच्छे तरीके से हो जाता है, ठीक है। तो मैं अभी इसकी आवाज़ बंद करके दिखाता हूँ आपको, ठीक है। तो दोस्तों मैं ले आया हूँ गेयर ऑयल। तो देखिए गेयर ऑयल ले लिया, इसमें थोड़ा सा रख लिया और एक कपड़ा ले लेंगे, ठीक है। क्योंकि यार ब्रश मेरे पास अभी है नहीं, मैं ब्रश से दिखा देता। ब्रश से क्या होता है, हल्का सा अंदर तक चला जाता है, ठीक है। अभी मैं इसको इस कपड़े से करूँगा, ठीक है। ऐसे कपड़े अच्छे से डुबो लिया इसमें, डुबोने के बाद यहाँ, ठीक है, पूरा अच्छे तरीके से दबा के मारना है इसको, ठीक है। एंड फिर से ले लेंगे थोड़ा सा, ये डोर हिंज है ना यहाँ पर, ये इन पे भी मार देना ये ऑयल। ये गेयर ऑयल इतना सटीक काम करता है दोस्तों, बहुत ही, मतलब आपकी जो आवाज़ है ना गाड़ी की वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों पूरा तरीके से मारना है, अच्छे से अंदर बाहर तक, जहाँ जहाँ तक आपकी उंगली जाए, ठीक है। और यहाँ हिंज पे भी दोबारा मार देंगे, चारों डोर्स पे ऐसे ही करना है, ठीक है दोस्तों। फिर इसके बाद इसको 2-4 मिनट के लिए छोड़ देना है, ठीक है। 2-4 मिनट छोड़ देने के बाद आप गाड़ी की डोर वगैरह चेक करेंगे तो आवाज़ आपको बंद मिलेगी दोस्तों, ठीक है। अभी 2-4 मिनट के लिए हम छोड़ देते हैं। तो दोस्तों पूरे 5 मिनट हो गए। 5 मिनट होने के बाद अब मैं आया हूँ, डोर ऐसा का ऐसा ही खुला हुआ है। अब देखना आपको चारों डोर्स पे ऐसे ही ये गेयर ऑयल लगा देना है, ठीक है। अब देखना आप, ठीक है, नहीं है ना कोई भी आवाज़। तो यही था दोस्तों इस वीडियो में। आपको गाड़ी की यार किसी टेक्नीशियन वगैरह के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, उसे 100-200 रुपये देने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही छोटा सा गेयर ऑयल ले आए, किसी से भी मांग लें थोड़ा सा भी, और लेके गेयर ऑयल गाड़ी के चारों डोर्स पे लगा के इस नॉइस को बंद कर सकते हैं। देखिए आपके सामने लाइव प्रूफ किया है मैंने, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो लाता हूँ और एक अच्छी सी आपके लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों। थैंक यू सो मच।